नाजरीन, ये मनाज़र हैं उकाड़ा के एक गांव सैती के ज़मींदार ने मेहनत कश ख़वातीन को इजाज़त के बगैर घर जाने पे तशद्दुद का निशाना बनाया और जो रिक्शा उनको छोड़ने के लिए गया था उसको ट्रैक्टर के नीचे उसको कुचला और उस बेचारे का रोज़गार जो है वो ख़त्म किया। तो ये आज भी ज़मीन पे कुछ लोग जो हैं वो खुदा बने हुए हैं। फirauniyat और जुलम की इंतहा आप मुलाज़ा फरमाएँ इस वीडियो में कि कैसे वो ट्रैक्टर के साथ रिक्शे को तोड़ रहे हैं, उसके ऊपर ट्रैक्टर चढ़ा रहे हैं बार बार। और ये कसूर इनका सिर्फ इतना है कि इन्होंने उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वापस घर चले गए जो मजदूर थे। और रिक्शे वाले का कसूर ये है कि ये उनको छोड़ने गया था। ये आप खुद मुलाज़ा फरमाइए नज़र। अच्छा वीडियो बनाओ तो घर में रहा था की भाई पिछाड़ जाओ पीछे देखिए पीछे हो जाओ। हेलो पानी चलो अदबा करके